हुआ इस तरह कि आप जब गाड़ी चलाते हैं तो आपको ड्राइवर साइड पाँव वाली साइड से बैड साउंड महसूस होता है एक्स्ट्रा, और ऐसा होता है कि गर्म एयर अंदर लग रही है और अंदर गर्म हवा आ रही है। मैं आपको इसका हल बताता हूँ, बड़ा इजीली हल है। अक्सर ये प्रॉब्लम तब आती है जब आप गाड़ी के सस्पेंशन का काम करवाएं, तो उस दौरान ये मसला आता है। इधर आए जी, पास में आपको चेक करवा देता हूँ कि ये आप चेक कर सकते हैं जी, ये गाड़ी का ये स्टेयरिंग रैक है, ये वाला, ठीक है। और इस तरह स्टेयरिंग रैक का ये बोर्ड उतरा हुआ है, ये देखें, ये बिल्कुल बोर्ड इस जगह से उतरा हुआ है, जो कि ये इस जगह से डायरेक्ट जो है अंदर एयर जाती है, और एयर जाने से आपको पाँव से एयर महसूस होती है और गर्म एयर जाती है, और इस तरह आपकी गाड़ी की एसी की कूलिंग भी डैमेज होती है, और आपकी गाड़ी के अंदर बैड साउंड भी जाता है, और आपको गाड़ी चलाते हुए मजा भी नहीं आता। तो इस तरह आप इन चीजों का खास ख्याल रखें। ये बोर्ड का भी हम लगाएंगे और लगा के फिटिंग करेंगे, इंशाल्लाह गाड़ी के आने वाला अंदर बैड साउंड रिमूव हो जाएगा। अलशी ऑटो केयर, ये इलेक्शन एंड कार।